देखो, जब भी सबसे खतरनाक सांप की बात होती है तो किंग कोबरा सांप सबसे पहले ध्यान में आता है, क्योंकि ये देखने में ही इतना खतरनाक होता है कि सिर्फ इसे देखकर ही लोगों में दहशत बैठ जाती है। किंग कोबरा दुनिया का सबसे लंबा जहरीला सांप होता है। इसकी लंबाई 18.5 फीट तक रिकॉर्ड की गई है और जब ये अपना फन फैलाकर खड़ा होता है तब ये एक इंसान की हाइट से भी ऊपर उठ जाता है। ये अपनी एक बाइट में इतना ज्यादा न्यूरोटॉक्सिक जहर छोड़ता है कि इसकी एक बाइट से हाथी जैसे बड़े जानवर का भी कल्याण हो जाता है। इसका साइंटिफिक नाम ओफियोफागस होता है, जिसका मतलब है सांपों को खाने वाला, क्योंकि किंग कोबरा ज्यादातर दूसरे सांपों को खाकर ही जिंदा रहता है और ये इकलौता ऐसा सांप होता है जो अंडे देने के लिए घोंसला बनाता है। वैसे तो आमतौर पर ये इंसानों से दूर रहना पसंद करता है, लेकिन खतरा महसूस होने पर यह बेहद आक्रामक हो जाता है। वैसे कि तुमने कभी कोबरा सांप देखा है? कमेंट करके जरूर